بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. اقرأ بسم ربك الذي خلق. پڑھو اے نبی اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق. جمے ہوئے خون کے ایک لوتھڑے سے انسان کی تخلیق کی. اقرأ وربك الأكرم. پڑھو اور تمہارا رب بڑا کریم ہے. الذي علم بالقلم. جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا. علم الانسان ما لم يعلم. انسان کو وہ علم دیا جسے وہ نہ جانتا تھا. Now, welcome, student. We start our class with the name of Allah, who is the most beneficent and most merciful. This is class 4 and the period is English language teaching ELT, and I am your ELT teacher. Well, this is our second video, and in this video again we will revise or review the stuff of second semester final term. Before starting the today's class, let's have a small recap of our previous video, video 1. As you know that from this video session we are starting the second semester final term as examination. Okay, so the purpose of taking or conducting this video, it's to prepare you for second semester final exam. In our previous video, video number 1, we had revised the topic interjection, conjunction and preposition. Okay, in our language portion we had oral question answer, and at the end of the video I had also given you the assessment number 1. I hope you have solved the assessment, okay, and do the homework. Aapne homework bhi kiya hoga and you did the homework as well. Now come to the today's class. In today's class we will again review the topics of second semester final exam. So let's take a look of today's class video, what we learned or which topic we will revise in today's class. Well, in today's class we will revise the topic, or we will revise the topic chapter 48, what is sentence, and chapter 49, kinds of sentence, and in language portion we have today presentation. Well, what is a sentence and kind of sentence, we had already discussed this topic in our online classes. Theek hai na, jaise ki aapko pata hoga ki online classes mein humne kinds of sentence or what is a sentence hum isko already padh chuke hain. Theek hai na, in this class we will revise these two topic again with from the oral portion we will revise the topic presentation. So let's start the class. Okay, first come to the topic number 1, that is what is a sentence. Okay, what is a sentence? This is the first topic of today's class. Chapter is 48 and this topic is include in your second semester final exam. So you have to practice this chapter very good. ठीक है ना, आपने बहुत अच्छे से इसको करना है ताकि आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन हो जाए. नाउ कम टू द टॉपिक, व्हाट इज सेंटेंस. ठीक है, सेंटेंस, सेंटेंस का मतलब क्या होता है? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ वर्ड सेंटेंस? सेंटेंस मीन्स इन उर्दू जुमला. ठीक है ना, जुमला, या हम जो बोलते हैं, ठीक है ना, वो जुमला, और इंग्लिश में सेंटेंस, आपके पास वो सेंटेंस होता क्या है? सो व्हाट इज़ अ सेंटेंस? वेल, बेसिकली सेंटेंस इज़ अ ग्रुप ऑफ अ वर्ड दैट एक्सप्रेसेस अ कंप्लीट थॉट. सेंटेंस आपके पास क्या होता है? एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं. ठीक है ना, ग्रुप ऑफ वर्ड्स यानी कि बहुत सारे वर्ड्स एक जगह जमा होते हैं. वो आप जो भी कुछ आप कहना चाह रहे हैं उसे आपको क्या करते हैं, आपकी बात को, आप जो कहना चाहते हैं उसे क्या करते हैं, वो एक्सप्रेस करते हैं आपके थॉट को, उसे हम सेंटेंस कहते हैं. इज कॉल्ड सेंटेंस. ग्रुप ऑफ वर्ड यानी कि जो आपके पास बहुत सारे वर्ड्स हों. ठीक है ना, फॉर एग्जाम्पल जैसे कि अभी आप देखें, ठीक है,
कम टू द एग्जाम्पल ताकि आपको ये टॉपिक क्लियर हो जाए. एग्जाम्पल इज माई मदर कुक्स यमी फूड. ठीक है ना, कि मेरी मदर बहुत अच्छा यम्मी खाना बनाती है. इसमें अगर आप देखें तो हमने क्या बोला है, व्हाट इज़ द सेंटेंस, अ ग्रुप ऑफ वर्ड, यानी कि ग्रुप ऑफ वर्ड जिसमें बहुत सारे वर्ड्स का ग्रुप हो, एक वर्ड नहीं हो बल्कि एक से ज़्यादा वर्ड हो. तो अगर आप सेंटेंस देखेंगे तो इसमें 1, 2, 3, 4, 5 टोटल ऑलमोस्ट जो है आपके पास 5 वर्ड्स हैं. ये क्या है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं. और ये क्या करते हैं, आप जो कुछ कहना चाहते हो उसको ये बयान करते हैं, कंप्लीट थॉट को एक्सप्रेस करते हैं, यानी कि उसे शो करते हैं. तो जो मैं क्या कहना चाह रही हूँ कि माई मदर कुक्स यमी फूड, के मेरी मदर बहुत अच्छा खाना बनाती हैं. ठीक है ना, इसे हम सेंटेंस कहते हैं और उर्दू में इसे हम जुमला कहते हैं. अब इसकी एग्जांपल में आप जो है रिस्ट्रिक्टिंग नहीं है कि आपने कोई भी एग्जाम्पल, आपने सिर्फ यही लिखना है. ठीक है, आप कोई से भी एग्जाम्पल आप इसमें लिख सकते हैं. इट डजेंट मैटर कि वो किसी भी टेंस से वो सेंटेंस बिलोंग करता हो, वहाँ पर करेक्ट होगी. क्यों, क्योंकि वो आपके पास एक कम्प्लीट सेंटेंस होगी, थाट होगा. ठीक है ना, फॉर एग्ज़ाम्पल I don't like apple. मुझे सेब पसंद नहीं है. ठीक है ना, what are you doing? आप यहाँ पे क्या कर रहे हो. तो ये तमाम चीज़ें आपके पास क्या कहलाती हैं, सेंटेंस कहलाती हैं, यानी कि जुमला कहलाती हैं. ठीक है, अब जैसे कि आपको पता है कि आपके पास एक बुक है रेनन मार्टिन, ठीक है, जिसमें आपके पास डिफरेंट काइंड्स की आपके पास एक्सरसाइजेज हैं, जिससे आपके पास जो टॉपिक है वो और ज़्यादा क्लियर हो जाता है. ठीक है, एक्सरसाइजेज मैं आपको अगेन इस क्लास में रिवाइज कर रही हूँ, क्योंकि मोस्टली बच्चे जो थे वो ऑनलाइन क्लास में ड्यू टू एनी रीज़न अगर प्रेजेंट नहीं थे ठीक है ना स्टूडेंट, तो उनसे जो है ये चीज़ मिस ना हो जाए, इसीलिए हम उसे दोबारा रिवाइज कर रहे हैं, इनका रिविजन कर रहे हैं, ताकि आप अच्छे से एग्जाम के लिए प्रिपेयर हो जाए. ठीक है ना, इस टॉपिक से रिलेटेड आपके पास 2 एक्सरसाइजेज हैं जो आपके पास इंक्लूड हैं. ठीक है ना, एग्जाम के लिए भी इवन वो एक्सरसाइजेज आपके पास इंक्लूड हैं. मैं आपको सिर्फ एक सॉल्व करके दिखा रही हूँ एक्सरसाइज का 1 पार्ट, आपको पता होना चाहिए कि किस तरह से किए, रिमेनिंग पार्ट आप खुद से सॉल्व करेंगे. ठीक है ना, ऑल द वे के सोल्यूशन इज ऑल्सो गिवन टू यू. ठीक है, वैसे तो ये सब हमने ऑनलाइन क्लासेस में किया है, लेकिन जो बच्चे ऑनलाइन क्लासेस में प्रेजेंट नहीं थे ड्यू टू एनी रीज़न, वो यहाँ पे इस टॉपिक को समझ के अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं. ओके, एक्सरसाइज नंबर 1, पेज इज 187. ठीक है, बुक एक्सरसाइज नंबर 1 आपके पास है और बुक का पेज नंबर आपके पास है 187. इस पे जो एक्सरसाइज है इसको आपने अच्छे से प्रिपेयर करना है. एक्सरसाइज में आपने क्या करना है, द क्वेश्चन ऑफ दिस एक्सरसाइज इज दिस वर्ड इन ऑर्डर. आपको कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, ठीक है ना, जो ऑर्डर में यानी कि अरेंज नहीं है. जब हम कोई सेंटेंस कहते हैं, ठीक है ना, तो हम एक अपनी बात को दुरुस्त तरीके से कहते हैं. जैसे कि मैं खाना खा रही हूँ, वी नेवर से मैं खाती खाना. ठीक है ना, तो क्या होता है कि हमें करेक्ट ऑर्डर में उसे बोलना होता है, हम उसे करेक्ट ऑर्डर में बताते हैं कि मैं खाना खाती हूँ. तो इसी तरह से एक एक्सरसाइज में आपके पास जो है एक सेंटेंस, आपको सम सेंटेंसेस आर गिवन टू यू, द ऑर्डर ऑफ दीज सेंटेंसेस आर नॉट इज इनकरेक्ट. ठीक है ना, जो ऑर्डर है वो इनकरेक्ट है, आपने उस ऑर्डर को करेक्ट वे में अरेंज करना है. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल नंबर 1 इज बुक्स The shelves on there are. ठीक है, this is the first exercise. Books, the shelf on there are. ठीक है ना, आपने इसको क्या करना है, अरेंज करके लिखना है, यानी कि इसको पूरे सेंटेंस को करेक्ट ऑर्डर में लिखना है. Books are the shelf on there are. ठीक है ना, तो ये क्या हो जाएगा, the answer is There are books. Where are the books? On the shelves. ठीक है ना, किस शेल्फ में बुक हैं. आपने इस एक्सरसाइज को इसी तरह से करना है. सोल्यूशन आपके पास गिवन है, लेकिन अच्छे से आप लोग ने इसकी प्रैक्टिस करनी है. ठीक है, अब आ जाएं एक्सरसाइज नंबर 2 पे. बुक एक्सरसाइज 2, पेज नंबर इज 188. ठीक है, इसमें आपने क्या करना है, द क्वेश्चन ऑफ दिस एक्सरसाइज इज मेक अ सेंटेंस विथ ईच ऑफ द फॉलोइंग. ठीक है ना, आपको जो है एक वर्ब, ठीक है ना, वर्ब और सब्जेक्ट आपको गिवन है, आपने ऑब्जेक्ट सप्लाई करके उनको क्या करना है, सेंटेंस को कंप्लीट करना है, एक सेंटेंस फॉर्म करना है, सेंटेंस बनाना है. ठीक है ना, क्या है आपके पास,
मेक अ सेंटेंस, ये आपके पास एक्टिविटी है, मेक अ सेंटेंस. फॉर एग्जाम्पल जैसे कि वन आपके पास है कि आपको बर्ड्स एंड नेट्स, ठीक है ना, आपको क्या दिया हुआ है, सिंपल आपको दो सब्जेक्ट दिए हुए हैं या जिसे आप सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं. इसमें आपने एक वर्ब को ऐड करके इसको एक सेंटेंस में अरेंज करना है, ठीक है ना. बर्ड्स एंड नेस्ट, अब सोचें कि बर्ड का मतलब परिंदे, नेट्स का मतलब घोंसला, तो ये क्या होगा, ठीक है ना. सिंपली वेयर द बर्ड्स लिव, के बर्ड्स कहाँ रहते हैं, बर्ड्स लिव इन नेस्ट, ठीक है ना. तो ये क्या हो जाएगा, बर्ड्स लिव, के परिंदे घोंसलों में रहते हैं, ठीक है. इसी तरह से आप लोगों ने जो फर्दर पार्ट है एक्सरसाइज के उसे सॉल्व करना है. ये था आपका जो है फर्स्ट टॉपिक का रिवीजन, टुडेज क्लास द फर्स्ट रिवीजन ऑफ फर्स्ट टॉपिक, व्हाट इज अ सेंटेंस. वेल, सेंटेंस इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड दैट एक्सप्रेसेस अ कंप्लीट थॉट, ठीक है. आप इसमें कोई सी भी एग्जाम्पल लिख सकते हैं. देन वी विल डिस्कस द बुक एक्सरसाइजेज, बुक एक्सरसाइज 1 पेज 87. आपने क्या करना था, डिसअरेंज ऑर्डर में आपको सेंटेंस गिवन था, आपने उसको करेक्ट ऑर्डर में सेंटेंस को लिखना था. देन एक्सरसाइज नंबर 2 आपके पास है, पेज इज 188. इसमें आपने क्या करना था कि आपको दो वर्ब अब नहीं था आपके पास, ठीक है ना, आपको दो सब्जेक्ट या फिर आप ऐसा सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट यूज़ कर सकते हैं. दो आपके पास क्लूज आपके पास गिवन थे, उसे आपने वर्ब अप्लाई करके सिंपल सेंटेंस बनाना था, ठीक है ना. जैसे कि बर्ड्स एंड नेस्ट, बर्ड्स लिव इन नेस्ट, इस तरह से आप लोगों ने इस काम को करना था. अब क्योंकि ये आपके पास जो है सेकंड सेमेस्टर फाइनल का काम था, ठीक है ना, इसका सोल्यूशन मैं आपको दिखा रही हूँ. आई एम शोइंग द सोल्यूशन वेयर द वर्क इज इन द सोल्यूशन, यू विल डू द वर्क फ्रॉम दैट सोल्यूशन, ओके. Solution that is given to you, providing you from the school, and there in this solution there is a verb of chapter 48. What is a sentence? Here it is on page number 2. As you can see, subject is English language teaching ELT, page number 2, and here is the verb of chapter 48. Note: make the title page of chapter 48 sentence. Then it is in this solution. Definition of sentence is given to you. You have to memorize this definition. And plus examples. Okay, the definition is a sentence is a group of words that expresses a complete thought. Example: Sarah is a good girl. Ali does not eat fast food. How are you? Wow, what an amazing painting. Bring me a glass of water, please. ठीक है, फिर आपके पास जो एक्सरसाइज मैंने अभी आपको बोर्ड पे बताई है उनका सोल्यूशन आपके पास गिवन है. एक्सरसाइज 1 पेज 187, यहाँ पे आपके पास आंसर लिखे हुए हैं, ठीक है ना. वहाँ पे बुक से आप क्वेश्चन कॉपी करके आंसर यहाँ से देखेंगे. इसी तरह से आपके पास एक्सरसाइज नंबर 2 का पेज है 188, यहाँ पे मेंशन है, यहाँ से आपने काम करना है, ठीक है. ये था आपके पास वर्क ऑफ चैप्टर 48 का, जिसे आपने सोल्यूशन से करना है. आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा. इसे अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा फॉर एग्ज़ाम, ठीक है. स्टूडेंट नाउ कम टू द सेकेंड स्टूडेंट. सो नाउ आई थिंक यू नो व्हाट इज़ अ सेंटेंस. ओके, नाउ कम टू द सेकेंड टॉपिक ऑफ टुडेज क्लास. द सेकेंड टॉपिक इज चैप्टर 48 काइंड्स ऑफ सेंटेंस, ठीक है. नाउ वी विल लर्न अबाउट द काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस. काइंड्स मीन्स टाइप, ठीक है ना, या फिर जिसे आप उर्दू में कह सकते हैं कि एक जुमला यानी कि सेंटेंस कितनी तरह का होता है. सो द नेक्स्ट टॉपिक इज, वेल, अकॉर्डिंग टू योर बुक रेन एंड मार्टिन प्राइमरी इंग्लिश स्कूल ग्रामर एंड कंपोजिशन, देर आर 5 काइंड ऑफ सेंटेंस, ठीक है ना. आपके बुक के अकॉर्डिंग आपके पास कितनी काइंड ऑफ सेंटेंस मेंशन की गई है, 5 मेंशन की गई है, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल नंबर 1 इज इंटेरोगेटिव. अकॉर्डिंग टू योर बुक रेन एंड मार्टिन देयर आर 5 काइंड ऑफ सेंटेंसेज आर गिवन टू यू. नंबर 1 इज इंटेरोगेटिव सेंटेंस, देन डिक्लेरेटिव सेंटेंस, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, नेगेटिव सेंटेंस एंड द लास्ट वन इज इंपेरेटिव सेंटेंस, ठीक है. ये 5 काइंड आपको गिवन है. अब हम इनके बारे में पढ़ेंगे कि ये कौन कौन सी होती हैं, ठीक है. मैं यहाँ पे इरेज नहीं कर रही हूँ इनके नाम, ताकि आपको याद रहे कि ये 5 हैं, आपने इनके बारे में पढ़ना है. नाउ कम टू द फर्स्ट वन इज इंटेरोगेटिव, ठीक है ना. आपने काफ़ी बार पढ़ा होगा कि इंटेरोगेटिव कौन से होते हैं, आप इसको टेंसेस में भी यूज़ करते हैं. वेल, इंटेरोगेटिव मीन्स आ सेंटेंस दैट इज आस्क अ क्वेश्चन, ठीक है ना. एक ऐसा सेंटेंस जो आपसे सवाल पूछने के लिए यूज़ होता है या जिसमें आपसे कोई सवाल पूछा जाए, ठीक है ना, उसे हम क्या कहते हैं, इंटेरोगेटिव सेंटेंस कहते हैं. क्या होते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंस,
क्वेश्चन, ठीक है ना। इंटरोगेटिव आपके पास क्या होते हैं? ऐसे जुमले, ऐसे सेंटेंसेज जो आपसे सवाल पूछने के लिए यूज होते हैं। इंटरोगेटिव सेंटेंस आज का क्वेश्चन, ठीक है ना। और दे और एंड ऑलवेज रिमेंबर, इंटरोगेटिव सेंटेंस आर ऑलवेज एंड ऑन द क्वेश्चन मार्क, ठीक है ना। जो आपके पास पंक्चुएशन मार्क होते हैं उसमें जो आपके पास क्वेश्चन मार्क का मार्क है उसके पास ये एंड होते हैं, ठीक है ना। एंड ऑलवेज एंड्स विथ क्वेश्चन मार्क, ये आपने हमेशा याद रखना है। जो इंटरोगेटिव सेंटेंस होते हैं वो हमेशा क्वेश्चन मार्क के ऊपर एंड होते हैं, ठीक है ना। अब आ जाए इसके एग्जांपल्स के ऊपर। एग्जांपल पे आपके पास अगेन कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप कोई सा भी यहाँ पे इंटरोगेटिव का क्वेश्चन मेंशन करेंगे वो आपके पास करेक्ट होगा, ठीक है ना। दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट ईजीएस्ट काइंड ऑफ सेंटेंस। एग्जाम्पल में आप क्या लिख सकते हैं? बेसिक, व्हाट इज़ योर नेम, आपका नाम क्या है, ठीक है ना। इसमें आप क्या करें, किसी से सवाल पूछ रहे हैं, ठीक है। तो आप अगर ये लिखेंगे What is your name? तो आपके पास क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट होगा। और आपने हमेशा याद रखना है कि ऑलवेज पुट क्वेश्चन मार्क एट द एंड ऑफ इंटरोगेटिव सेंटेंसेज। इंटरोगेटिव सेंटेंसेज के एंड में आपने हमेशा पंक्चुएशन मार्क जो है, क्वेश्चन मार्क, इसे आपने पुट करना होता है, ठीक है। या और आप बताएं, जैसे कि What are you eating, ठीक है ना। What are you eating, आप क्या खा रहे हो। इसी तरह से आप कोई सी भी एग्जाम्पल लिखेंगे वो आपके पास बिल्कुल करेक्ट होगी, ठीक है। तो what is interrogative sentence, interrogative sentence ask a question, ऐसे sentences जो सवाल पूछने में यूज़ होते हैं वो आपके पास interrogative sentences कहलाते हैं, and they are always end with question mark, ठीक है। अब आ जाएं इसकी एक्सरसाइज पे। एक्सरसाइज वन इज रिलेटेड टू दिस टॉपिक। वी हैड डिस्कस दिस एक्सरसाइज वन इन अवर ऑनलाइन क्लासेस, ठीक है। अब इसे हम दोबारा यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ कि ताकि आपको बताओ कि किस तरह से आपने करनी है, ठीक है। एक्सरसाइज वन है आपके पास, एक्सरसाइज वन द बुक पेज इज 190 या फिर 190, ठीक है। यहाँ पे आपके पास जो एक्सरसाइज है इसे आपने अच्छे से प्रैक्टिस करना है। द क्वेश्चन ऑफ दिस एक्सरसाइज इज फ्रेम इंटरोगेटिव सेंटेंस, ठीक है ना। आपको इंटरोगेटिव सेंटेंस क्या करना है, फ्रेम करना है, बनाना है। सम सिचुएशंस आर गिवन टू यू, यू हैव टू फ्रेम अकॉर्डिंग टू दैट सिचुएशन, यू विल फ्रेम आर इंटरोगेटिव सेंटेंस, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, इसका बॉय व्हाट ही इज ईटिंग, ठीक है ना। आपने एक लड़की से पूछना है कि वो क्या खा रहा है। तो जब भी हम किसी से पूछते हैं कि आप क्या खा रहे हो, तो हम क्या बोलते हैं, आप क्या खा रहे हो, व्हाट आर यू ईटिंग। सिंपल क्या होगा आंसर आपके पास, व्हाट आर यू ईटिंग, ठीक है। यह है आपके पास, इस तरह से आपने इस एक्सरसाइज को सॉल्व करना है, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा व्हाट इज इंटरोगेटिव सेंटेंसेस। नाउ कम फॉरवर्ड टुवर्ड्स द नेक्स्ट काइंड ऑफ सेंटेंस, दैट इज इन डिक्लेरेटिव सेंटेंस, ठीक है। दे स्टेट, स्टेट का मतलब होता है बयान देना, हालत बयान करना, ठीक है ना। दे स्टेट एनीथिंग अबाउट, दे स्टेट समथिंग, दे स्टेट समथिंग, ठीक है ना। ये किसी चीज के बारे में बताते हैं, दे स्टेट समथिंग अबाउट एनीथिंग, ठीक है। ये आपको स्टेट करते हैं, बताते हैं किसी भी चीज़ के बारे में। जैसे कि अभी मैंने आपके पास लिखा था फर्स्ट सेंटेंस कि माई मदर कुक्स यमी फूड, ठीक है ना, कि मेरी मदर एक बहुत अच्छा खाना बनाती हैं, या कि फिर काउ इज़ अ वेरी यूजफुल एनिमल, काउ एक यूजफुल एनिमल है, बर्ड्स लिव इन द इन नेस्ट, ठीक है ना। ये मैं आपको क्या कर रही हूँ, चीज़ों के बारे में इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ। तो ऐसे सेंटेंसेज जो आपको किसी चीज़ के बारे में इन्फॉर्मेशन दें या उन चीज़ के बारे में आपको बताएं, ठीक है ना, वो आपके पास क्या कहलाते हैं, डिक्लेरेटिव सेंटेंस कहलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, द बॉयज़
are playing in the ground. ठीक है ना, जो boys हैं वो कहाँ हैं, वो ground में खेल रहे हैं. ठीक है ना, द गर्ल वर डांसिंग, जो लड़कियाँ थी वो डांस कर रही थी. माई मदर कुक्स यम्मी फूड, मेरी मदर बहुत अच्छा खाना बनाती हैं. और काउ गिव्स अस मिल्क, काउ जो है हमें मिल्क देती हैं. ठीक है ना, द सन राइजेस इन द ईस्ट. ठीक है ना, इस तरह से आप कोई भी सेंटेंस जो आपके बारे में किसी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन देता है वो आपके पास क्या कहलाता है, डिक्लेरेटिव सेंटेंस कहलाता है. नाउ कम फॉरवर्ड टू द एक्सरसाइज. अगेन एक्सरसाइज वन आपके पास है, एक्सरसाइज वन है, पेज आपके पास है, द पेज नंबर इज 192. ठीक है ना, 192 पे जो एक्सरसाइज है इसे आपने अच्छे से प्रिपेयर करना है. इसका क्वेश्चन आपके पास क्या है, फ्रेम ठीक है. इसमें भी अगेन आपने क्या करना है, आपको कुछ सिचुएशन गिवन है उसके अकॉर्डिंग आपने क्या करना है, इन डिक्लेरेटिव सेंटेंस को फ्रेम करना है. जैसे कि आपके पास नंबर वन है से, क्वेश्चन आपको क्या गिवन है कि से समथिंग अबाउट एलिफेंट, कि आपने एलिफेंट हाथियों के बारे में बताना है. आप कुछ भी कह सकते हैं एलिफेंट्स के बारे में, कि एलिफेंट्स हैव लॉन्ग जो है लॉन्ग ट्रंक होती है उनकी, यानी कि जो सूंड होती है काफ़ी बड़ी होती है. और एलिफेंट्स हैव लॉन्ग एयर, उनके कान काफ़ी बड़े होते हैं. दे आर अ वेरी, एलिफेंट्स आर अ जाइंट एनिमल. ठीक है ना, एलिफेंट बहुत जाइंट यानी कि बिग एनिमल होते हैं. तो इस तरह से आप कुछ भी एलिफेंट के बारे में यहाँ पे बता सकते हैं, जो भी आपको एलिफेंट के बारे में पता है. ठीक है, तो वो भी कुछ भी आप यहाँ पे लिखेंगे वो आपके पास बिल्कुल करेक्ट होगा. क्यों? क्योंकि आप उसके बारे में, एलिफेंट के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहे हैं. ठीक है ना, एलिफेंट के बारे में बता रहे हैं. और डिक्लेरेटिव सेंटेंस आपके पास कौन से सेंटेंस होते हैं, ऐसे सेंटेंसेस जो आपको किसी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन दें, गाइड करें. ठीक है ना, या कोई इस के बारे में आपको बताएं, उसे हम क्या कहते हैं, डिक्लेरेटिव सेंटेंस कहते हैं. ठीक है, से समथिंग अबाउट एलिफेंट, क्या होगा आपके पास आंसर, एलिफेंट्स एलिफेंट्स हैव लॉन्ग ट्रंक. ठीक है ना, इस तरह से आपने दूसरे जो पार्ट्स हैं उनको भी सॉल्व करना है इन. ठीक है, और इसकी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा. नाउ कम फॉरवर्ड टुवर्ड्स द थर्ड टाइप ऑफ सेंटेंस. ऐसे सेंटेंसेस जो आपके स्ट्रॉन्ग फीलिंग को शो करें. ठीक है ना, उसे हम एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस कहते हैं. फॉर एग्जांपल, जैसे कि आप कहीं जा रहे हैं, आपने कोई बहुत अच्छी सी चीज़ देखी है. ठीक है ना, बहुत अच्छा सा ड्रेस देखा है, तो आपके जनरली आपके मुँह से क्या निकलते हैं, वाओ व्हाट अ प्रिटी ड्रेस. ठीक है ना, या फिर आप किसी बहुत अच्छे स्टूडेंट को देखें जो बहुत ऑबिडेंट होता है, तो टीचर अक्सर उसको किस तरह से प्रेस कर रही होती है, वाओ व्हाट अ ऑबिडेंट स्टूडेंट ही इज. ठीक है ना, कि ये कितना ऑबिडेंट स्टूडेंट है. ठीक है ना, वाओ व्हाट अ स्मॉल सिटी मीरपुर इज. ठीक है, इस तरह के सेंटेंसेज जिसमें आपके पास स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स हम कहते हैं जज्बात को, चाहे वो आपके हैप्पीनेस के हों, आपके एंगर के हों, उसे ये शो करते हैं ऐसे सेंटेंसेज. ठीक है ना, it expresses a strong feeling. ये आपको क्या करते हैं, strong feeling को show कर रहे होते हैं. ठीक है ना, for example, wow, this painting looks amazing. ठीक है ना, आपने कोई बहुत अच्छी painting देखी. ठीक है, तो आपने उसके बारे में क्या रिमार्क्स दिए हैं, वाओ दिस पेंटिंग लुक्स अमेजिंग, वाओ व्हाट अ प्रिटी पेंटिंग इट इज. ठीक है ना, कि कितनी प्रिटी पेंटिंग है. ठीक है, इस तरह के सेंटेंसेस आपके पास एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस कहलाते हैं. एंड ऑलवेज रिमेंबर, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस के एंड में हमेशा हमने एक्सक्लेमेशन मार्क, ठीक है ना, इसे हम एक्सक्लेमेशन मार्क कहते हैं. ठीक है, ये पंक्चुएशन मार्क है, एक्सक्लेमेशन मार्क हमें पुट करना होता है. ठीक है, हमेशा ऑलवेज वी ऑलवेज पुट द एक्सक्लेमेशन मार्क एट द एंड ऑफ एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस. ठीक है, इसको आपने हमेशा लगाना होता है. जैसे कि आपने देखा एग्जांपल में मैंने लिखा है दिस पेंटिंग लुक्स अमेजिंग. ठीक है, इसी तरह से आप देख सकते हैं हाउ ऑबिडेंट ही इज. ठीक है ना, कि ये कितना ऑबिडेंट है. और भी आप बताइए, और इसके साथ दूसरे भी हो सकते हैं. ठीक है ना, वाओ व्हाट अ स्मॉल सिटी मीरपुर इज़.
ठीक है, सॉरी वाव नहीं आएगा, ठीक है ना. व्हाट आर स्मॉल सिटी मीरपुर इज, एंड में आपने क्या लगाया है, एक्सक्लेमेशन मार्क लगाया है. ये एक्सक्लेमेशन मार्क आपके पास शो करता है, इंडिकेट करता है कि जो सेंटेंस, जो सेंटेंस की कैटेगरी आपके पास गिवन है वो कौन सी है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस की है. ठीक है, अब अगेन आपके पास इस टॉपिक से रिलेटेड एक एक्सरसाइज है जिसको आपके पास रिलेटेड है, एक्सरसाइज वन. ठीक है, एक्सरसाइज वन आपके पास है, पेज नंबर आपके पास क्या है, एक्सरसाइज वन द पेज नंबर इज 197. ठीक है ना, पेज नंबर आपके पास है 197. इस पेज पे एक्सरसाइज वन है जो रिलेटेड है इस टॉपिक से. ठीक है, अब मैं आपको बता रही हूँ कि आपने करना क्या है. ठीक है, इस एक्सरसाइज में कह रहे हैं कि अ डिक्लेरेटिव सेंटेंस मेरे लिए मेक्स अ स्टेटमेंट. ठीक है ना, कि जो डिक्लेरेटिव सेंटेंस होते हैं वो अगेन आपको क्या करते हैं, बताते हैं एक स्टेटमेंट को बारे में, बताते हैं स्टेटमेंट देते हैं, और आप जो है डिक्लेरेटिव सेंटेंस को एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में चेंज कर सकते हैं बाय एडिंग अ वर्ड और हाउ. सिंपल आपको वो सेंटेंसेस दिए हुए हैं उसको आपने क्या करना है कि चेंज करना है किस में, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में. जैसे कि नंबर वन आपके पास है ही, ठीक है ना, ही इज वेरी ऑबिडेंट. ये आपके पास क्या है, एक चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, बॉय के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है. ठीक है ना, थर्ड पर्सन की ही इज़ वेरी ऑबिडेंट. ठीक है, ये आपके पास क्या है, डिक्लेरेटिव सेंटेंस है. इस डिक्लेरेटिव सेंटेंस को आपने एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में चेंज करना है. ठीक है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में आप इसको कैसे चेंज करोगे, बाय एडिंग अ वर्ड और हाउ. ठीक है ना, वर्ड और हाउ लगाकर आप इसको चेंज कर सकते हैं, वर्ड और हाउ. लेकिन ये वर्ड और हाउ लगाने की आपके पास कंडीशंस होती हैं. ठीक है ना, वर्ड आप कहाँ पर लगाओगे, बिफोर एन एडजेक्टिव. ठीक है ना, एडजेक्टिव यानी कि जो नाउन को डिस्क्राइब कर रहे होते हैं. ठीक है, एडजेक्टिव से पहले लगाओगे आप, लेकिन अगर एडजेक्टिव नहीं है तो उससे पहले आप क्या लगाओगे, हाउ लगाओगे. ठीक है, तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, हाउ ऑबिडेंट ही इज, एंड में आपने क्या लगाना है, एक्सक्लेमेशन मार्क पुट करना है. ठीक है, इस तरह से आपने इस एक्सरसाइज को सॉल्व करना है. अब आ जाए वन इज नेगेटिव सेंटेंस, नेगेटिव सेंटेंस. ठीक है ना, नेगेटिव का मतलब आपके पास कौन सा होता है, ऐसे सेंटेंस है जिसमें आप किसी चीज़ के बारे में किसी चीज़ से डिनाई करें, इनकार करें, मना करें. ठीक है, जिसे या आप उर्दू में कह सकते हैं इनकार या जुमले. अ सेंटेंस दैट स्टेट दैट समथिंग इट्स नॉट ट्रू और इट्स कंटेन नो और नॉट. ठीक है ना, ऐसे सेंटेंस जो आपको किसी चीज़ के बारे में बताते हैं कि ये सच नहीं है, और इसमें क्या होता है आपके पास, नो या नॉट होता है, उसे हम नेगेटिव सेंटेंस कहते हैं. अ सेंटेंस with no or simple not. ठीक है ना, ऐसे सेंटेंसेज जिसमें क्या हो आपके पास, no और not हो, यानी कि नहीं हो, नहीं होगा तो ही आप किसी चीज़ से मना करोगे ना, ये सेंटेंसेज आपके पास क्या कहलाते हैं, नेगेटिव सेंटेंसेज कहलाते हैं. फॉर एग्जाम्पल, आई एम नॉट ईटिंग फूड. ठीक है ना, मैं खाना नहीं खा रही हूँ. द बॉयज़ वर नॉट प्लेइंग, बॉयज़ नहीं खेल रहे थे. माई अंकल डजंट गो टू मुल्तान, मेरे अंकल मुल्तान नहीं गए हैं. ठीक है ना, इस तरह के सेंटेंसेज आपके पास क्या कहलाते हैं, नेगेटिव सेंटेंसेज कहलाते हैं. ना कम फॉरवर्ड टूवर्ड्स अ बुक एक्सरसाइज फ्रॉम दिस टॉपिक. द बुक एक्सरसाइज वन इज रिलेटेड, ऑन पेज इज 1 and the page number is 197. ठीक है ना, 197 पे आपके पास जो एक्सरसाइज है इसे आपने करना है. इस एक्सरसाइज में आपने सिंपल क्या करना है कि कुछ सिंपल सेंटेंसेस दिए हुए, पॉजिटिव सेंटेंसेस, यू हैव टू चेंज दोज पॉजिटिव सेंटेंसेस इनटू द नेगेटिव सेंटेंसेस. आपने पॉजिटिव सेंटेंसेस को नेगेटिव सेंटेंस में चेंज करना है. जैसे कि नंबर वन आपके पास है, दीस मैंगोज आर स्वीट, कि ये जो आम हैं ये स्वीट हैं, यानी कि मीठे हैं. ठीक है ना, इसको आपने क्या करना है, नेगेटिव सेंटेंस में चेंज करना है, यानी कि अब इसमें आपने नो और नॉट को पुट करना है. ठीक है ना, अकॉर्डिंग टू द सेंटेंस. जैसे कि आपको पता होगा कि अगर आपके पास सेंटेंस में कोई हेल्पिंग वर्ब आ रहा है तो हम हमेशा क्या करते हैं, नो या नॉट को आफ्टर द हेल्पिंग वर्ब पुट करते हैं. ठीक है ना, तो ये सेंटेंस क्या हो जाएगा, दीज
मैंगोज आर हेल्पिंग वर्ब के बाद हम नो या फिर नॉट पुट करते हैं. दीज मैंगोज आर नॉट स्वीट. ठीक है कि ये आम मीठे नहीं हैं. इसी तरह से रिमेनिंग पार्ट को आपने सॉल्व करना है अपनी कॉपी में. आई होप यू हैव गॉट दिस. ठीक है ना, अबाउट नेगेटिव सेंटेंसेस. नाउ कम फॉरवर्ड टुवर्ड्स द लास्ट काइंड ऑफ सेंटेंस, दैट इज इम्पैरेटिव सेंटेंसेस. एंड व्हाट आर द इम्पैरेटिव सेंटेंसेस? वेल, ऐसे सेंटेंसेस विच शो और एक्सप्रेसेस द रिक्वेस्ट और कमांड. ठीक है, ऐसे सेंटेंसेस जिसमें आप किसी से रिक्वेस्ट करें प्लीज़ मेरा ये काम कर दो, या फिर आप कमांड यानी कि हुक्म दें डू माई वर्क. ठीक है ना, उस सेंटेंसेस को हम क्या कहते हैं? इम्पैरेटिव सेंटेंसेस कहलाते हैं. इम्पैरेटिव सेंटेंसेस आपको क्या करते हैं? रिक्वेस्ट यानी कि जब आप किसी से कोई दरख्वास्त करते हैं कि प्लीज़ मेरा ये काम कर दो, ऐसे सेंटेंसेस, या फिर ऐसे सेंटेंसेस जिसमें आप किसी को कमांड का मतलब होता है हुक्म देना. ठीक है ना, आप किसी को कोई हुक्म दें, कोई कमांड दें, वो आपके पास इम्पैरेटिव सेंटेंस कहलाते हैं. फॉर एग्जाम्पल, डू योर वर्क, सिट डाउन, डोंट गो, स्टॉप टॉकिंग. ठीक है, इस तरह के सेंटेंसेस आपको क्या शो कर रहे होते हैं? कमांड शो कर रहे होते हैं. एग्जाम्पल आपके पास क्या है? नंबर वन इज ब्रिंग मी अ ग्लास ऑफ वाटर प्लीज. ठीक है ना, कि ब्रिंग मी अ ग्लास ऑफ वाटर, मुझे एक ग्लास पानी ला दो. या फिर आपके पास इसमें आप सिंपल क्या कर रहे हो? किसी से रिक्वेस्ट कर रहे हो ना कि आप मुझे ये ला के दे दें. या फिर आपके पास है सिट डाउन, बैठ जाओ. या फिर आपके पास है स्टॉप टॉकिंग, के बातें करना आप बंद करें. ठीक है, इस एक्सरसाइज से, इस टॉपिक से रिलेटेड जो आपके पास एक्सरसाइज है उसे आप बुक में ही सॉल्व करेंगे. ठीक है, ये वाली एक्सरसाइज आपके पास है. आई एम शोइंग दिस एक्सरसाइज इन योर बुक. एक्सरसाइज वन आपके पास है, पेज आपके पास है 196. ठीक है ना, आई एम शोइंग दिस एक्सरसाइज मेरा. ठीक है ना, इस एक्सरसाइज को आपने अपनी बुक में ही सॉल्व करना है. इस तरह से आपके पास दो पिक्चर आपको गिवन है, एक यहाँ और एक यहाँ. आपने यहाँ वाली पिक्चर को यहाँ देख के बताना है कि स्टूडेंट को क्या कमांड दी गई है. ठीक है ना, फॉर एग्जांपल अगर आप पिक्चर वन देखेंगे तो यहाँ पे विंडो बंद है. सेकेंड पिक्चर में जो बॉय है वो विंडो ओपन कर रहा है, तो इस पिक्चर को देख के आपने बताना है कि क्या कमांड दी गई है. ऑब्वियसली ओपन द विंडो, कि आपने विंडो को खोलना है. ठीक है, इसी तरह से आपने पिक्चर देख के ये वाला काम करना है. ठीक है, आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि क्या होते हैं इंपैरेटिव सेंटेंस. I hope you have got what are the different kinds of sentence and what is the kinds of sentence. ठीक है, there are five kinds of sentence according to your book. Number one is interrogative sentence, declarative sentence, exclamatory sentence, negative sentence and imperative sentence. ठीक है ना, I hope कि आपको इसकी understanding समझ में आ गई होगी. Now I am showing the work of these topic in your content solution. ठीक है ना, कि आपने इसको कहाँ से prepare करना है for exam. प्लस आपके पास जो है आज की क्लास का जो नेक्स्ट टॉपिक है, ठीक है, वो आपके पास आ जाए. अब आप नेक्स्ट टॉपिक पे, एज यू नो दैट आवर सब्जेक्ट इज डिवाइडेड इनटू द टू पार्ट, इंग्लिश लैंग्वेज. वन फर्स्ट वन इज फॉर योर लैंग्वेज, फॉर योर लैंग्वेज बिल्डिंग, फॉर योर ग्रामर प्रैक्टिस, एंड द सेकेंड वन इज फॉर योर लैंग्वेज बिल्डिंग. ठीक है, सो नाउ कम टू द लैंग्वेज बिल्डिंग टॉपिक. इन लैंग्वेज बिल्डिंग टॉपिक टुडे वी हैव अ प्रेजेंटेशन टॉपिक ऑफ प्रेजेंटेशन. प्रेजेंटेशन का टॉपिक है. इन योर सिलेबस कॉन्टेंट देर आर टू प्रेजेंटेशन आर गिवन टू यू, एंड यू हैव टू प्रिपेयर दोज टू प्रेजेंटेशन फॉर योर सेकेंड सेमेस्टर फाइनल एग्जाम. ठीक है, टाइप. ठीक है ना, द फर्स्ट प्रेजेंटेशन एनिमल इन डेंजर आपके पास होगी. आपने फिजिकल क्लासेस में इसको कंडक्ट किया था. ठीक है ना, आपने इसे अच्छे से प्रिपेयर करना है. और फॉर सेकेंड सेमेस्टर फाइनल एग्जाम, द सेकेंड इज माई पैट. माई द वर्क ऑफ माई पैट इज गिवन टू यू द सेकेंड सेमेस्टर फाइनल एग्जाम. सो यू विल प्रिपेयर दिस प्रेजेंटेशन फ्रॉम योर सेकेंड सेमेस्टर फाइनल कॉन्टेंट एग्जाम. ठीक है ना, तो दीज टू प्रेजेंटेशन आपने बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी है फॉर सेकेंड सेमेस्टर फाइनल एग्जाम. सो दैट्स इट फॉर टुडेज क्लास. सो नाउ आई एम शोइंग यू द असेसमेंट ऑफ टुडेज वीडियो. ठीक है ना, आज की क्लास में हमने जो भी टॉपिक्स को पढ़ा है उनसे रिलेटेड आई हैव प्रिपेयर्ड अ असेसमेंट, अ शॉर्ट असेसमेंट फॉर यू. ठीक है ना, सो दैट यू विल प्रिपेयर फॉर सेकेंड सेमेस्टर फाइनल एग्जाम. यू विल हैव टू सॉल्व दिस असेसमेंट आफ्टर वॉचिंग दिस वीडियो और लर्निंग दिस टॉपिक. एंड
solve this assessment by yourself. Okay, so this is the assessment number 2 of video number 2. You have to solve this assessment after learning all the topic that I have described you in this video. Okay, the question number 1 is fill the blanks. Theek hai na, aapne kya karna hai, pehle aapko blanks di gayi hai, isko aapne fill karna hai. Number 1 is dash expresses a complete thought. Wo kya cheez hai jo complete thought ko express karti hai? We had learned about this. You have to mention the name. Then number 2 is we put dash at the end of interrogative sentence. Which punctuation mark we add at the end of interrogative sentence? ठीक है, आपने वो punctuation mark बताना है जिसे हम add करते हैं interrogative sentences के end में. Then the third blank is negative sentence contains dash. जो negative sentence होते हैं उनमें क्या चीज़ होती है जो show कर रही होती है कि जो sentence है वो negative sentence है. ठीक है ना. Then number 4 is exclamatory sentence ends with dash mark. Again आपने यहाँ पे बताना है इस blank में कि जो exclamatory sentence होते हैं उसमें हम कौन सा पंक्चुएशन मार्क पुट करते हैं. ठीक है, आई हैव टोल्ड यू अबाउट दिस इन दिस वीडियो. ओके, एंड द लास्ट वन इज इम्पेरेटिव सेंटेंस एक्सप्रेसेस अ डैश और कमांड. ठीक है, जो इम्पेरेटिव सेंटेंस होते हैं ये आपके पास कमांड हुक्म को शो करते हैं प्लस और किस चीज़ के बारे में मैंने बताया है वो आपने यहाँ पे वर्ड लिखना है. ठीक है, अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर 2 पे. इन क्वेश्चन नंबर 2 यू विल चेंज द नेगेटिव सम पॉजिटिव सेंटेंसेस आर गिवन टू यू. यू विल चेंज दीज पॉजिटिव सेंटेंसेस इनटू द नेगेटिव सेंटेंसेस. ठीक है, आपको कुछ पॉजिटिव सेंटेंस दिए इसे आपने चेंज करने हैं नेगेटिव सेंटेंस में. फर्स्ट वन इज द ओल्ड मैन इज डेफ. आपने इसका नेगेटिव बनाना है. द ओल्ड मैन इज डेफ. सेकेंड वन इज She has a sweet voice. Third one is my uncle lives in Multan. ठीक है, so ये आपने question number 2 में क्या करना है negative sentence में इन्हें convert करना है. Now come to the third question. In third question, the question of the question is frame declarative sentence. ठीक है ना, declarative sentence के बारे में जो मैंने आपको बताया है आपने इनके declarative sentence को चेंज करना है यानी कि इनके बारे में स्टेट करना है या इनके बारे में आपने कोई इन्फॉर्मेशन देनी है. ठीक है ना, नंबर 1 फर्स्ट वन इज से समथिंग अबाउट एलिफेंट्स कि आपने एलिफेंट्स के बारे में बताना है. देन नंबर 2 इज मेक अ स्टेटमेंट अबाउट क्रिकेट. क्रिकेट के बारे में आपने कोई एक स्टेटमेंट लिखना है. ठीक है, देन आपके पास है नंबर 3rd वन इज मेक अ स्टेटमेंट अबाउट पाकिस्तान कि पाकिस्तान के बारे में आपने एक स्टेटमेंट लिखना है. ठीक है ना, पाकिस्तान में बहुत सारी चीज़ें हैं, आप उसकी लैंग्वेज के बारे में, उसके कैपिटल के बारे में कुछ भी आप या फिर उसकी इंडिपेंडेंस के बारे में लिख सकते हैं कोई भी एक स्टेटमेंट. ठीक है ना, कम इन क्वेश्चन नंबर 4 यू विल राइट द 3 एग्जाम्पल्स ऑफ इम्पेरेटिव सेंटेंस. ठीक है ना, आपने 3 एग्जाम्पल लिखनी है इम्पेरेटिव सेंटेंस की. फिर आपके पास है नंबर 5 इज अरेंज द सेंटेंस. आपको जो है डिसअरेंज आपको वर्ड्स दिए गए हैं इनको आपने अरेंज करके सेंटेंस बनाना है. नंबर 1 आपके पास है ब्रिंग प्लीज मी अ वाटर ग्लास. ठीक है, नंबर 2 इज द डॉग एनिमल अ फेथफुल. थर्ड वन इज टीवी वॉच इन द इवनिंग वी. ठीक है, इनको आपने क्या करना है सेंटेंसेस में अरेंज करना है और ये आपने वीडियो देखने के बाद ठीक है प्रैक्टिस करने के बाद इस वर्कशीट को सॉल्व करना है. ओके स्टूडेंट्स, सो दिस इज द एंड ऑफ दिस क्लास. नाउ टेक आउट योर डायरी एंड नोट योर होमवर्क. द होमवर्क इज सॉल्व असेसमेंट 2. ठीक है ना, आपने असेसमेंट 2 को सॉल्व करना है. सो दैट्स इट फॉर टुडेज क्लास. व्हाट वी लर्न इन टुडेज क्लास, वी हैड रिवाइज 2 टॉपिक्स, 2 चैप्टर, चैप्टर 48 व्हाट इज अ सेंटेंस एंड देन चैप्टर 49 काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस. इन अवर लैंग्वेज पोर्शन वी डिस्कस अबाउट द प्रेजेंटेशन. So that's it for today's class. I hope you have got everything. If you have any problem, watch this video again and again so that your problem can be resolved. We will meet in our next video. Till then, take care. Allah Hafiz.